ألا بذكر الله تطمئن القلوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين والحمد لله رب العالمين. قبر کے چوکٹے خالی ہیں انہیں مت بھولو. قبر کی چوکٹے خالی ہیں انہیں مت بھولو. جانے کب کون سی تصویر لگا دی جائے. محترم حضرات، بزرگوں اور بھائیوں، اللہ تبارک و تعالی نے موت کے تعلق سے اور قیامت کے تعلق سے قرآن کریم میں جگہ جگہ متنبہ کیا ہے اور آگاہ کیا ہے. قرآن کی میں نے چند آیتیں آپ کے سامنے تلاوت کی. فرمایا، دیکھو جب جان گلے تک پہنچ جائے لوگ کہنے لگے اس وقت کون جھاڑ پھونک کرنے والا ہے، اور اس نے سمجھا کہ اب سب سے جدائی کا وقت ہے اور پنڈلی سے پنڈلی لپٹ جائے گی. اس دن تجھ کو اپنے رب یعنی اپنے پروردگار کی طرف جانا ہے. بہت مشہور قرآن کریم کی آیت ہم بار بار سنتے ہیں اور پڑھتے ہیں، کل نفس ذائقۃ الموت، کہ ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے. موت کیا ہے؟ موت ایک ایسی حقیقت ہے جس سے کسی کو انکار نہیں ہے. دنیا میں بڑے بڑے سلاطین آئے، بڑے بڑے لوگ پیدا ہوئے، حضرات انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر بڑے بڑے ولی دنیا میں آئے، لیکن تمام کے تمام نے موت کا مزہ چکھا. انسان کے علاوہ جتنے دنیا میں جانور آئیں گے، جتنے پرندے آئیں گے، جتنے چرندے آئیں گے، یعنی ہر جاندار شے کو موت کا مزہ چکھنا ہے. اور ہم بار بار اس بات کو کہتے بھی ہیں، دیکھتے بھی ہیں، سنتے بھی ہیں اور اقرار بھی کرتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ دل سے ہم اس کو مانتے نہیں ہیں. اگر دل سے مان جائیں تو پھر عمل کرنے میں ہمارے لیے آسانی پیدا ہو جائے، اور عمل کرنا ہمارے لیے بہت ہی آسان ہو جائے، اور عمل نہ کرنا ہمارے لیے مشکل ہو جائے. مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کی جائے، یہی دنیا کی کامیابی ہے. پرانے زمانے کا ایک واقعہ کتابوں میں لکھا ہے کہ ایک ملک تھا، اس ملک کا ایک دستور تھا کہ سال میں ایک دن طے کیا جاتا اور بستی کے لوگ شہر سے باہر جا کر ایک شخص کا انتظار کیا کرتے تھے.
कोई भी नया शख्स जो उस दिन बस्ती के अंदर दाखिल होता उसको पकड़ लिया जाता और पकड़कर बड़े अहतमाम और एहतराम के साथ उसको बादशाहत की कुर्सी पर बिठाया जाता और उसको बताया जाता कि तुम्हें जो यहाँ कुर्सी पर बिठाया गया है इसलिए बिठाया गया है कि तुम एक साल हमारे बादशाह रहोगे, जो काम तुम कहोगे, जो हुक्म तुम दोगे उस हुक्म पर हम अमल करेंगे और एक साल के बाद हम अपने हज़्ब रिवायत दस्तूर के मुताबिक तुम्हारे हाथ और पैर बांधेंगे और जंगल में ले जाकर डाल देंगे, उसके बाद हम अपना दूसरा बादशाह चुन लेंगे। ये रिवायत चली आ रही थी। एक दिन जब बादशाह चुनने का वक्त आया, सारे लोग बाहर गए तो एक शख्स नया दूसरी बस्ती का था, इत्तफाक से गुजर रहा था तो उसको पकड़ लिया और कहा कि हमारा ये दस्तूर है कि इस दिन जो भी आदमी यहाँ पर मिलता है हम उसको अपना बादशाह मुकर्रर कर लेते हैं और एक साल के बाद हम उसके हाथ और पैर को बांधकर जंगल में डाल देते हैं। उसने कहा कि ठीक है, जब आप मुझे इस तरह अपना बादशाह मुतय्यन करते हो तो मैं तैयार हूँ, लेकिन मुझे ये बताइए क्या आप मेरे हुक्मों पर अमल करेंगे, जो मैं कहूँगा वो करोगे? उन्होंने कहा जो आप कहेंगे वो किया जाएगा। कहा ठीक है। बादशाह को बादशाह की कुर्सी पे बिठा दिया गया। उस शख्स को कुर्सी पर बैठने के बाद उसने सबसे पहले कहा कि वो जंगल कौन सा है जिस जंगल के अंदर आप उस शख्स को ले जाकर डाल देते हैं? कहा कि यही फला जंगल है। तो जंगल को उसने देखा और अपनी रियाया को हुक्म दिया कि सारे जंगल को काट दिया जाए और इसको साफ कर दिया जाए। सारा का सारा जंगल साफ कर दिया। कहा कि यहाँ बागात लगा दिए जाए। बागात लगा दिए गए। फिर कहा कि यहाँ जो लोग परेशान रहते हैं उनके लिए गल्ला जमा किया जाए, तालीम का बंदोबस्त किया जाए और फला फला जो भी अच्छे काम हो सकते थे वो अच्छे काम उसने करवाए और ये काम करते रहे, ये कहता रहा, ये करते रहे। एक साल का वक्त गुजर गया और वक्त आ गया कि अब इनको हाथ पैर बांधना है और ले जाकर जंगल में डाल देना है। वहाँ जंगल ही नहीं है, वहाँ वो जानवर ही नहीं है जो जानवर उस जंगल में रहा करते थे। वहाँ तो बागीचे बन चुके थे, बेहतरीन बाग तैयार हो चुके थे और उन लोगों को अक़ल आ चुकी थी। तो लोगों ने कहा कि हुजूर, अब आपको जंगल में डालने का क्या फ़ायदा? वहाँ तो कोई जानवर नहीं है, ना आपको कोई खाएगा, वहाँ कोई जंगल नहीं है जो आप परेशान होंगे, वहाँ तो बागात हैं, आप तो ऐश की ज़िंदगी गुजारेंगे और आपने हमारे लिए इतना सब कुछ किया है कि हम उसके बारे में तसव्वुर नहीं कर सकते, लिहाजा हमने अब ये मशवरा किया है कि हम अपने बादशाह के हाथ पैर बांधकर नहीं डालेंगे बल्कि उसकी खिदमत करेंगे और आप ही के ज़ेर निगरानी काम करते रहेंगे। तो किसी ने पूछा कि ये कैसे हुआ? तो उस शख्स ने कहा कि ये लोग बेवकूफ़ थे, जो भी मुझसे पहले बादशाह बनाया जाता वो बेवकूफ़ था, ऐशो इशरत की चंद दिन की ज़िंदगी को गुजारता और अपने आने वाली ज़िंदगी को भूल जाता, लिहाजा मैंने ऐशो इशरत तो की लेकिन करने के साथ साथ आने वाली दिनों की पहले तैयारी की। उस जंगल में जो जानवर रहा करते थे उन सारे जानवरों को मरवा दिया, जो जंगल था उस जंगल को ख़त्म करवा के वहाँ बागीचे लगवा दिए ताकि वहाँ जाकर मैं आराम कर सकूँ और यहाँ से जब वहाँ चला जाऊँ तो मुझे किसी चीज़ की परेशानी ना हो। बिल्कुल हकीकत यही है। मेरी और आपकी ज़िंदगी अल्लाह तबारक व ताला ने जन्नत के बदले ख़रीद रखी है। हमें दुनिया के अंदर रहकर आखिरत की तैयारी करनी है, मरने के बाद की तैयारी करनी है। अगर हम यहाँ रहते हुए जो चंद दिन हमें दिए गए हैं इसमें मरने के बाद की तैयारी हम कर लेते हैं तो आने वाली ज़िंदगी निहायत आराम की ज़िंदगी है। बारहा हम सुनते हैं कि कब्र का गढ़ा जो है दोज़ख़ के गढ़ों में से एक गढ़ा है और अगर इंसान के नेक आमाल हों और नेक काम हों तो जन्नत के बागीचों में से एक बागीचा है। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के ताल्लुक से आता है कि आप बहुत बड़े मुहद्दिस थे, इबादत गुजार थे, तो आपकी एक शागिर्दा थी जो आपके पास आया करती थी और आकर आपसे हदीस का सबक सुना करती थी, हदीस पढ़ा करती थी। तारीख में लिखा है कि उस खातून का एक शौहर था, बे इंतहा नेक शौहर था वो और अल्लाह ताला ने हर चीज़ की फरावानी दी थी, दीन पर खर्च करता था,
अचानक उसके शोहर का इंतकाल हो गया। शोहर के इंतकाल के बाद एक बेटा था, माँ हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के दर्स सुनने के लिए चली जाया करती थी और बच्चे की देखभाल नहीं कर पाई। असल में जब बाप का साया सर से उठ जाता है तो बच्चों की देखभाल बड़ी मुश्किल हो जाती है। उस खातून ने ये सोचा कि मैं अगर दूसरा निकाह कर लूँगी तो मेरे बच्चे को कौन देखेगा। ऐसी औरतों के ताल्लुक से हदीस शरीफ में आता है कि जो औरत अपने बच्चों की तरबियत के लिए दूसरा निकाह नहीं करती, अल्लाह तबारक व ताला उसको गाजी का सवाब अता फरमाते हैं और सारी की सारी ज़िंदगी अल्लाह तबारक व ताला उसको गाजी बना कर रखते हैं, इसलिए कि वो अपनी हर वक्त अपनी इज्जत की आबरू की हिफाजत करती है, ईमान की हिफाजत करती है। तो ये खातून हदीस सुनने के लिए और हदीस पढ़ने के लिए अपने उस्ताद मोहतरम हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ चली जाया करती और बच्चा घर से खामोश बाहर निकलता और बाहर निकलकर ओबाश किस्म के लड़कों के साथ उसकी दोस्ती हो गई। माँ बहुत समझाती कि तुम जो कर रहे हो ये गलत है, ये अल्लाह की नाफरमानी है। कई मरतबा ऐसा हुआ कि उसको पकड़कर हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में लाई और कहा कि हज़रत आप इसको समझाइए, ये नमाज नहीं पढ़ता, ये रोज़ा नहीं रखता, ये दूसरी इबादात नहीं करता, जिक्र अज़कार नहीं करता, हर वक्त ओबाश किस्म के लड़कों के साथ अपना वक्त गुजारता है। मैंने इसको सज़ा भी दी है, मैंने इसका पकाना बंद कर दिया है, मैं इसको घर में भी नहीं लेती, लेकिन माँ हूँ, जब ये रोता है और उसको देखती हूँ तो बेचैन हो जाती हूँ और बेचैन होकर फिर खामोश हो जाती हूँ, फिर इसको घर में रख लेती हूँ, घर में बुला लेती हूँ, लिहाजा आप इसको समझाएँ। एक मरतबा समझाया, दो मरतबा समझाया, तीन मरतबा समझाया, कई कई मरतबा हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने घंटों घंटों उसको समझाया, लेकिन हज़रत के सामने कहता कि मैं तौबा करता हूँ, मैं इंशाअल्लाह अब गलती नहीं करूँगा, और घर जाने के बाद फिर उसी गुनाह में मुब्तला हो जाता। आखिरकार एक दिन वो आ गया कि गुनाहों की वजह से उसका बदन बेकार हो गया। अब हमारे महल्ले में भी बहुत सारे लोग हैं जो शराब पीते हैं, आपने देखा होगा, जो गांजा पीते हैं उनको देखा होगा, कुछ दिनों में चलना मुश्किल हो जाता है, पैर यहाँ रखेंगे दूसरी जगह नज़र आएगा, बात कुछ कहना चाहते हैं निकलता ज़बान से कुछ और है, यानी सेहत ख़राब हो जाती है। सेहत ख़राब हो गई और इतनी सेहत ख़राब हुई कि उसको ये यकीन हो गया कि अब तेरी मौत बिल्कुल करीब है। तो माँ ने कहा कि बेटे सारी ज़िंदगी तुमने अल्लाह की नाफरमानी में गुजार दी है, अब मुझे ऐसा लगता है कि तुम्हारा वक्त करीब आ चुका है, लिहाजा अब भी तौबा कर लो और अब भी अल्लाह से गिड़गिड़ा कर तौबा कर लो, माफ़ी मांग लो, इंशाअल्लाह तुम कामयाब हो जाओगे। माँ की बात ने थोड़ा सा असर किया, दिल पे चोट लगी, कहा कि अम्मा आप सही कहती हैं, बात बिल्कुल सही है, लेकिन अब मुझ में इतनी ताकत नहीं है कि मैं इबादत कर सकूं, मुझ में इतनी ताकत नहीं है कि मैं नमाज़ पढ़ सकूं, मुझ में इतनी ताकत नहीं है कि मैं हसन बसरी के सबक में जाकर बैठ सकूं, लिहाजा आप ऐसा कर ले, आप चली जाए और जाकर हसन बसरी से ये कह दें कि हज़रत मेरा बच्चा तौबा करना चाहता है, आप एक मर्तबा मेरे घर चले और मेरे घर जाकर मेरे बच्चे को तौबा करवा दें। और एक बात और सुन लो कि अगर मैं आप हज़रत के पास जा रही हैं और इसी दरमियान मेरा अगर इंतकाल हो जाए तो हज़रत से ये भी कह देना कि नमाज जनाजा हज़रत पढ़ाएंगे और उसके बाद फिर मुझे किसी आम कब्रिस्तान में दफन मत करना, इसलिए कि मैं गुनहगार हूँ, मेरी गुनाहों की वजह से उन लोगों को तकलीफ़ होगी, आप मुझे अपने घर के सहन में ही दफन कर देना, कब्रिस्तान ना लेकर जाना। और दफन करने से पहले जब लोग यहाँ आ जाएंगे, ए माँ तू बहुत नेक है,
मुझे यकीन है कि तेरी नेकी मेरे काम आएगी, तो अपना दुपट्टा मेरे गले में डालना, जिस तरह से कुत्ते के गले में एक पट्टा डाला जाता है और उस रुपट्टे को डालकर घर में से घसीटते हुए मुझे लेकर जाना, ताकि लोग देख सके गुनहगार का क्या नतीजा होता है, मुझे घसीटते हुए ले जाकर शहर मुझे दफन कर देना। माँ माँ थी, बच्चे की बात सुनकर तड़प उठी। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ पहुँची, पहुँचकर दरवाज़े पर दस्तक दी और दस्तक देकर कहा कि हज़रत आपकी शागिर्द आई है, हज़रत का आराम करने का वक्त, हज़रत आपकी शागिर्द आई है, मेरे बच्चे का आखिरी वक्त मालूम होता है, लिहाजा आपसे एक दरख्वास्त है कि आप मेरे साथ घर चलें और उसको तौबा करवा दें। हज़रत को मालूम था कि ये बच्चा कई मरतबा धोखा दे चुका है, कई मरतबा तौबा की, कहता है कि मैं इंशाल्लाह तौबा करूँगा और गुनाह नहीं करूँगा, लेकिन फिर ज़ाय कर देता है। हज़रत हसन बसरी ने कहा कि नहीं, जाओ, मैं तुम्हारे घर नहीं आऊँगा। उसके बाद उस खातून ने कहा, हज़रत एक बात और सुन लें, बेटे ने कहा है अगर उसका इंतकाल हो जाए तो नमाज जनाजा आप पढ़ाएंगे। हज़रत ने कहा कि उसको कह दो कि मैं उसका नमाज जनाजा भी नहीं पढ़ाऊँगा, और हज़रत ने दरवाज़ा भी नहीं खोला और अंदर से कहकर रुख्सत कर दिया। लिखा है जब ये बात उसकी माँ ने सुनी, दिल कांप उठा और रोती हुई घर वापस आई। घर वापस पहुंची और घर पहुंचकर बेटे की सूरत को देखकर बिलबिलाकर रोने लगी। बेटे ने कहा, माँ क्यों रोती है, क्या हुआ है तुझे? माँ ने कहा कि बेटे तेरे गुनाह इतने हैं, इतने गुनाह हैं कि आज तो हसन बसरी ने भी आने से मना कर दिया है, और मना ही नहीं किया बल्कि ये भी कहा है कि अगर तेरा इंतकाल हो जाएगा तो नमाज जनाजा भी नहीं पढ़ाऊँगा, नमाज जनाजा किसी और से पढ़वा लेना। इतना सुनना था कि बेटे के दिल पर एक चोट लगी और कहा कि हकीकत है अम्मा, आप सही कहती हैं, मेरे गुनाह ही इतने ज़्यादा हैं कि हसन बसरी को भी आना पसंद नहीं है। और फिर उसने वही अपनी वसीयत कही कि माँ आपके लिए वही वसीयत है कि मेरे गले में मेरे मरने के बाद अपना रुपट्टा डालकर खींचते हुए सहन में ले जाना और मुझे यहीं दफन कर देना। और ये कहा, और ये कहने के बाद उसकी रूह परवास कर गई, रूह निकल गई। जब रूह निकल गई, अभी रूह निकली ही है, माँ अपनी बेटे की आंखों को अपने हाथों से बंद कर रही है। तारीख में लिखा है कि दरवाजे पर कुंडी बजती है, दस्तक होती है। माँ ने कहा कि कौन है, अंदर आने की इजाज़त कौन चाहता है? जवाब आया कि हसन बसरी खड़ा है। कैसे तशरीफ़ लाए हैं? ए बंदी, जब मैंने तुम्हें जवाब दे दिया और मैं सो गया तो मैंने ख्वाब में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का दीदार किया और परवरदिगार ने फरमाया, ए हसन बसरी, तू मेरा कैसा वली है, एक वली के जनाजे को पढ़ने से इनकार कर रहा है। मैं समझ गया कि अल्लाह ने तेरे बेटे की तौबा को कबूल कर लिया है, तेरे बच्चे की नमाज जनाजा पढ़ने के लिए आया हूँ और तेरे बच्चे की नमाज जनाजे में शरीक होने के लिए आया हूँ। यही है कि जब तौबा की जाती है तो अल्लाह तबारक व तआला की रहमत मुतवज्जा होती है। इंसान की सारी ज़िंदगी कैसे गुजरी, उस पर कोई भरोसा नहीं किया जा सकता। इंसान की जो आखिरी लम्हात जो होते हैं वो असल लम्हात होते हैं। कलमे वाली मौत नसीब हो जाए, ईमान के साथ वो इस दुनिया से चला जाए, उससे बड़ी कोई चीज़ नहीं मिल सकती। मोमिन की मौत कैसे होती है? हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ज़माना है, मक्के की ज़िंदगी है, हुजूर तशरीफ़ फरमा है, मक्के का एक मुशरिक वलीद
अपने हाथ में एक इंसान की हड्डी लेकर, कलाई की हड्डी, ये वाली हड्डी ये लेकर हुजूर की खिदमत में आता है। बहुत पुरानी हड्डी है। उस हड्डी को लाने के बाद हुजूर के सामने अकड़ कर खड़ा हो जाता है और अपनी दोनों उंगलियों से उस हड्डी को ऐसे पकड़ कर ऐसे करता है और ऐसे करने के बाद उसका पाउडर बना देता है और पाउडर बनाने के बाद उसको ऐसे हवा में उड़ा देता है और हाथ झटक कर कहता है, ए मोहम्मद बता, क्या कल कयामत के दिन जिसका तू ऐलान करके दिन तेरा खुदा इस हड्डी को सही कर देगा? हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अभी उसकी बात को सुन ही रहे थे। अभी आपने कोई जवाब मरहमत नहीं फरमाया, अभी आपने कुछ उसको कहा नहीं है। सैयदना जिब्राईल अलैहिस्सलाम फौरन तशरीफ ले आते हैं और फरमाते हैं कि ए महबूब, आप बाद में बोलें, आपके बोलने से पहले आपका खुदा बोल चुका है, अर्श आज़म पर उसने ऐलान कर दिया है। उसने कहा है, बला क़ादिरीना अला अन नुसव्विया बनाना, तू तो इतनी सी हड्डी की बात करता है, इतनी सी हड्डी की बात करता है, कयामत के दिन जब अल्लाह तबारक व ताला बनाने पर आएंगे, हड्डी तो बहुत दूर की बात है, तेरे उंगलियों के पौरे के अंदर जो फिंगरप्रिंट है ये भी बनाकर दिखा देगा अल्लाह ताला। तो क्या समझता है कि ये हड्डी बनाएगा, तेरे फिंगरप्रिंट भी दे दिए जाएंगे कि ये तू ही है। और गुरूर मत कर, तकब्बुर मत कर, सारे तकब्बुर मिटा दिए जाएंगे। ये तो अल्लाह का फजल है, उसका एहसान और उसका करम है कि हम अल्लाह की नाफरमानी करते हैं और कर रहे हैं, लेकिन फिर भी अल्लाह तबारक व ताला ने अपनी रहमत से हमें ढांप रखा है। सारी जिंदगी नाफरमानी की, मौत वाकई हो गई, अगर अल्लाह ना चाहते तो हमारा हश्र भी वही होता जिस तरह से 10-20 हज़ार के घोड़े और गधे का होता है। 20,000, 25,000, 1,00,000 का हम घोड़ा लेते हैं, उसको पालते हैं, लेकिन जिस दिन घोड़ा मर जाता है, गले में रस्सी डालकर खींच कर ले जाकर उसको गंदगी के गलाजत पर डाल दिया जाता है। अगर अल्लाह चाहते तो ऐसा ही कर सकते थे, लेकिन अल्लाह ने नहीं किया, इसलिए कि अल्लाह हमसे इतनी मोहब्बत करते हैं। अल्लाह ने कर दिया, अल्लाह ने एक निसाब बना दिया, एक निज़ाम बना दिया। अल्लाह ने कहा कि ठीक है, तू मर गया है, मैं फिर भी तुझ पर अपनी रहमत की चादर ढांपता हूँ। तू गुनाह करता था, छुप कर करता था, लेकिन आज मरने के बाद लोग कह रहे हैं तू बहुत अच्छा था, लोग कह रहे हैं तेरी आदतें बड़ी अच्छी थी, लोग कह रहे हैं इसके अखलाक बड़े अच्छे थे, लिहाजा इन लोगों के कहने पर मैं तेरी अच्छाइयां को जो है आगे रख देता हूं और बुराइयों को पीछे कर देता हूं। और फिर इतना ही नहीं कहा, अल्लाह ने एक निजाम बना दिया कि ठीक है, तूने जब तुझे आवाज दी गई तो मेरे सामने आकर नहीं झुका, लेकिन कोई बात नहीं है, जो आवाज़ लगाया करता था आज तुझे फिर उसके हाथों से संवार दूंगा। जिस मुंह से तू शराब पिया करता था, जिस मुंह से तू गंदी बातें निकाला करता था, आज तुझे फिर साफ करके अपने यहाँ बुला लूँगा। रुई का फोया लेकर उसके मुंह को साफ किया जाता है, दांतों को साफ किया जाता है, और इतना ही नहीं, गंदगी को साफ किया जाता है। 3 ढेले, 60 ढेले, 11 ढेलों से साफ कर दिया गया। और साफ करने के बाद फिर अल्लाह ताला कहते हैं कि मेरा बंदा शर्मिंदा हो जाएगा, इसकी आँखों में सुरमा भी लगा दो, सुरमा लगा दिया जाएगा। नाक गंदी है, नाक को भी साफ कर दो, नाक को भी साफ कर दिया जाएगा। उसके बाद कान की गंदगी को साफ किया जाएगा, हाथ और पैर की गंदगी को साफ किया जाएगा। और साफ करने के बाद इतना ही नहीं, सारी जिंदगी अल्लाह की नाफरमानी में गुजारी, सारी जिंदगी वही लिबास पहना जिस लिबास से अल्लाह के नबी को नफरत थी, लेकिन फिर भी कहा
कि नहीं, आज इसको वो लिबास पहना दो जो मैं अपने महबूब बंदे हाजियों को पहनाता हूँ। आज इसको एक चादर नीचे से लपेट दो, दूसरी चादर ऊपर से लपेट दो। दुनिया में इसने ज़रूर काले कपड़े पहने, पीले और हरे कपड़े पहने, लेकिन आज मेरा नेक बंदा बनकर आ जाए, आज इसको सफ़ेद लिबास दे दो। सफ़ेद लिबास दे दिया जाता है। और इतना ही नहीं, फिर कहा गया कि इसको बोरिए में लपेटकर फेंको मत, बल्कि इत्मीनान से रखो। और इत्मीनान से रखने से पहले मौज़िन ने उसके हाथों पर इत्र लगाया, पेशानी पर इत्र लगाया, पैरों का मसाह किया, सर का मसाह किया, गर्दन का मसाह किया, और उसके बाद अल्लाह के आगे उसको पेश किया जाता है। कल कब्र में ये नहीं पूछा जाएगा कि तू क्या लेकर आया है, बल्कि पूछा जाएगा कि तेरा रब कौन है। क्या जवाब होगा मेरे और आपके पास? मेरे और आपके पास तो कोई जवाब नहीं होगा, इसलिए कि हमने रब को जाना ही नहीं है, रब की मोहब्बत को हमने पहचाना ही नहीं है। काश मैं अपने बाप के मरने पर इसको गौर से देख लेता तो मेरे समझ में आ जाती कि रब कौन है। हाथों को लगा दिया गया, इसलिए लगाया गया है कि कहीं हाथ फटकर उसके गुनाहों की बदबू ना जाए। नाक में रुई लगा दी गई कि गुनाहों की बदबू बाहर ना आए। अल्लाह ने हर तरह से उसको ढांप दिया है कि मेरा बंदा है, ठीक है, इसने जो भी गुनाह किए थे मैं इसको ढांप रहा हूं, मैं इसको ढक रहा हूं। लेकिन हम क्या है, हमने क्या कभी सोचा कि अल्लाह ने ये सारे के सारे काम हमारे लिए किस लिए रखे? और कब्र के बारे में हमने कभी सोचा? आज अनार का जायका हमें मालूम है, सेब का जायका हमें मालूम है, अंगूर का जायका हमें मालूम है, हर चीज़ का जायका हम जानते हैं। जो जायका हम नहीं जानते उसको भी नेट पर सर्च करके जानते हैं कि फला फल का जायका कैसा है। क्या हमने कभी सोचा कि कब्र का जायका कैसा होगा, मौत का जायका कैसा होगा, मौत का मंज़र क्या होगा? हमें नहीं पता है मौत का मंज़र क्या होगा। अगर मौत का जायका को जानना है तो हमें तारीख को उठाना देखना होगा, तारीख को पढ़ना होगा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पास कुछ नौजवान आते हैं और कहते हैं कि हज़रत, ए अल्लाह के नबी, आप नई नए मुर्दों को, नई नई कब्रों में से लोगों को उठाते हैं, चलें हमारे साथ, एक पुरानी कब्र है, उस पुरानी कब्र से आप मुर्दा उठाएं, उसको ज़िंदा करें और उससे पूछें कि क्या हाल होता है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले गए, कहा कि यह कब्र बहुत पुरानी है, इस कब्र से आप इसको उठाइए। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने वहाँ आवाज़ दी, कुम बिइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से खड़े हो जाओ। एक नौजवान लड़का कब्र से निकला और खड़ा हो गया। कहा कि कौन हो? कहा कि मेरा नाम साम है, नूह अलैहिस्सलाम का बेटा हूँ। हज़रत ईसा को याद आ गया, अच्छा, नूह अलैहिस्सलाम के बेटे हो, तुम तो बहुत पहले मरे थे, तुम्हारा इंतकाल तो इतने हज़ार साल पहले हुआ। ठीक है, मैं कुछ पूछना चाहता हूँ, बताओ, जवाब दो। हज़रत नूह के बेटे ने कहा कि पूछिए अल्लाह के नबी, क्या पूछना चाहते हैं? हज़रत ईसा ने पूछा, मैं ये पूछना चाहता हूँ कि कब्र का हाल क्या है ये बताओ, कब्र में क्या गुजरती है ये बताओ। जवाब हमारे लिए इबरत के लिए है। साम ने कहा कि ए ईसा, ए अल्लाह के नबी, आप कब्र की बात करते हैं, मेरा इतने हज़ार साल पहले इंतकाल हुआ, इतने हज़ार साल पहले मैं मरा, और आप कब्र की बात करते हो, कब्र की बात तो बहुत दूर की है, आप मौत की बात करो। जिस वक्त मेरी रूह कब्ज हुई, उस वक्त जो मेरा मुंह का जायका कड़वा हुआ, इतने हज़ार साल हो गए हैं, अभी तक वो मुंह से कड़वाहट ख़त्म नहीं हुई है, अभी तक मेरा मुंह कड़वा है। इसी को तो कुरान ने कहा है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, के मौत का जायका चखना है, मौत का मज़ा चखना है। हम ये समझते हैं कि कोई वैसा जायका होगा,
हजारों साल कब्र में गुजर गए लेटे लेटे, लेकिन मौत का जायका मुंह से नहीं निकला। अंदाजा लगाइए कि मौत की सख्ती कितनी सख्ती होगी। और जब इंसान अल्लाह का बरगुजीदा बंदा बन जाता है, अल्लाह का महबूब हो जाता है, तो उसकी मौत ऐसे होती है कि जिस तरह से हम उसका अंदाज़ा भी नहीं कर सकते, इसलिए कि उस पर अल्लाह का ख़ास फ़ज़ल हो जाता है। हम बारहा पढ़ते हैं, बारहा हमने सुना है कि कल क़यामत का दिन इतने हज़ार बरस का होगा, 50,000 बरस का होगा। हज़रत उदरी रज़ी अल्लाह तआला से रिवायत है, इरशाद फरमाया कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, काफिर ने चूँकि दुनिया में कोई नेक अमल नहीं किया होगा, लिहाजा इसे क़यामत के दिन 50,000 साल तक खड़ा रखा जाएगा, और काफिर जहन्नम को देख रहा होगा और समझ रहा होगा कि वो मुझे घेरने वाली है, हालांकि वो जहन्नम है, जहन्नम से 40 साल की दूर मसाफत पर खड़ा होगा। यानी जहां वो खड़ा हुआ ये महसूस करेगा कि कयामत जो है ये जहन्नम मुझे घेर लेगी, ऐसा नहीं होगा उसको घेरेगी नहीं, वहां से जहन्नम तक पहुंचने में 40 साल लगेंगे। आप अंदाजा कीजिए कि जहन्नम कितनी बड़ी होगी। और हजरत इब्ने अमर रजी अल्लाह तआला से मरवी है, फरमाया कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, तुम कयामत के दिन 1,000 साल तक अंधेरे में रहोगे, तुम बात नहीं कर सकोगे। कितनी रिवायतें आपके सामने रखूं। और जो मोमिन होगा, जो अल्लाह का नेक बंदा होगा, उसके ताल्लुक से फरमाया हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मोमिन पर क़यामत का दिन जहर और असर के दरमियानी वक्त के बराबर होगा। लेकिन शर्त यह है कि मोमिन होकर ज़िंदगी गुजारी जाए। ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह को कौन नहीं जानता, जिनका दिल्ली में मज़ार है। हज़रत मुनाज़िर हसन गिलानी रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब में लिखते हैं कि हज़रत ख्वाजा का इंतकाल होने वाला हुआ तो आपने वसीयत फरमा दी, और वसीयत फरमाने के बाद अपने घर वालों को वसीयत सपुर्द कर दी और इंतकाल हो गया। जनाजा तैयार कर दिया गया, जहाँ मस्जिद के सहन में जनाजा आ जाता है, जनाजा रखा गया, 15,000 मुहद्दिसीन हदीस पढ़ाने वाले जनाजे में मौजूद थे, 50,000 कारी जनाजे में मौजूद थे, 80,000 लोग कुरान करीम नाजरा पढ़ने वाले मौजूद थे, सारे के सारे इतना बड़ा मजमा, उलमा बहुत सारे मौजूद हैं। वसीयत नामा खोला गया, वसीयत में लिखा गया कि नमाज जनाजा वो पढ़ाएगा जिसकी 3 शर्तें पर मुकम्मल हो। पहली शर्त, जब होश संभाला, बालिग हुआ, तो सारी ज़िंदगी जब से लेकर अब तक कभी चाहे वो सफ़र में हो चाहे वो हजर में हो, तकबीर उला से उसकी नमाज ना छूटी हो। दूसरी शर्त, सारी ज़िंदगी अभी तक कभी कहीं भी हो, किसी भी हालत में हो, तहज्जुद की नमाज ना छूटी हो। तीसरी शर्त, जब से होश संभाला किसी गैर महरम औरत पर बुरी नज़र ना पड़ी हो। ऐलान किया जाता है कि हज़रत की वसीयत है, 15,000 मुहद्दिसीन, हज़ारों उलमा, 50,000 कारी सब मौजूद हैं, किसी की हिम्मत नहीं होती कि आगे कोई बढ़े नमाज जनाजा पढ़ा दे। जनाजा रखा रहा, असर का वक्त करीब हुआ। असर के वक्त उसी सब से एक आदमी निकलता है, निकलने के बाद आगे बढ़ा, आगे बढ़कर उसने कपड़ा हटाया मुंह से और रोकर कहा कि ए ख्वाजा बख्तियार, तुझे क्या मिला है, जाते जाते मेरे राज को खोलकर चला गया, तुझे पता था या मेरे अल्लाह को पता था, इस राज को राज रहने देता तो तेरा क्या बिगड़ जाता, अगर नमाज जनाजा पढ़ाऊं तो मेरा राज खुलता है, और अगर ना पढ़ाऊं तो तेरी नमाज कौन पढ़ाएगा। आगे बढ़े और कहा कि सफ़ों को दुरुस्त कर लें,
मैं नमाज जनाजा अदा करूँगा। नमाज जनाजा अदा कराई। कौन था नमाज जनाजा अदा करने वाला? कोई आलिम नहीं था, कोई मुफ्ती नहीं था, कोई काजी नहीं था, कोई मस्जिद का इमाम और मौज़िन नहीं था, बल्कि उस वक्त का बादशाह ख्वाजा शमशुद्दीन अल्तमस रहमतुल्लाह अलैह थे। उन्होंने आगे बढ़कर नमाज पढ़ाई और कहा कि मैं नमाज पढ़ाता हूँ। नमाज पढ़ाई और नमाज हो गई। मालूम ये हुआ कि वो बुज़ुर्ग भी ऐसे ही थे, उस ज़माने में बादशाह भी ऐसे थे, उस ज़माने में रियाया भी ऐसी थी। अगर इंसान आज भी कोशिश करे तो अल्लाह तबारक व ताला आज भी वो चीज़ें मरहमत फरमाते हैं। हम तारीख को उठाकर ज़्यादा लंबा चौड़ा मत जाएं, साल दो साल के अंदर हम देख लें हमारे जो उलमाए किराम के इंतकालात हुए हैं। उलमा का दुनिया से जाना क़यामत की निशानियों में अव्वल निशानी है, इसलिए कि इल्म उठा लिया जाएगा, इल्म उठा लिया जाएगा। कितने उलमा चले गए और कैसे गए? हंसते खेलते बोलते बातचीत करते हुए चले गए। कोई बीमारी नहीं, कोई दर्द नहीं, कोई दुख नहीं। अभी मुझे वाकया याद आ गया, हमारे हजरत बैठे हुए हैं, हजरत मौलाना ज़ुबैर साहब दामत बरकातहुम, आपके बड़े भाई थे, मदीना मुनव्वरा में असर की नमाज़ पढ़ने के लिए हरम गए। हमने भी देखा हज़रत को, यहाँ भी हज़रत एक बार तशरीफ़ लाए, असर की नमाज़ पढ़ने गए, असर के बाद वहीं रहे, अजकार में रहे, मगरिब की अज़ान हुई, फिर नमाज पढ़नी शुरू की, नमाज में इंतकाल हो गया। अल्लाह अकबर। ये है अल्लाह से मांगने का नतीजा। जैसे अल्लाह से मांगा जाता है, जो हमारी पिछली ज़िंदगी है जिनकी भी गुजरी, उसको हम ना देखें, ये ज़िंदगी देखें कि ये ज़िंदगी कैसी गुजरी है, मरने के वक्त की ज़िंदगी क्या है। कि हज़रत जाबिर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हज़रत जिब्राइल आए और हज़रत जिब्राइल ने बताया कि एक शख्स था, उसने अल्लाह से दुआ की कि ए अल्लाह, मैं आपकी इबादत करना चाहता हूँ, मुझे ख़ास तौर से आप अपने इबादत का और अपने इबादत करने का फ़ज़ल अता फ़रमाएँ। तो अल्लाह तबारक व ताला से उसने दुआ की कि ए अल्लाह, मेरी मौत इस हालत में हो कि मैं सजदे में हूँ, उस वक्त मेरी रूह निकले, और जब मुझे कल क़यामत के दिन उठाया जाए तो मैं सजदे की हालत से उठाया जाऊँ। तो हज़रत जिब्राइल फरमाते हैं कि एक समंदर के दरमियान में पहाड़ी के ऊपर अल्लाह तबारक व ताला ने उसके लिए जगह मरहमत फरमाई और उसको वहाँ पहुँचा दिया। वो इबादत करने लगा, एक उंगली के बराबर जगह से एक झरना चालू हुआ और उस पहाड़ के दामन में जो है पानी रुक जाता। तो ये शख्स जब इसे वज़ू की ज़रूरत होती जाता वज़ू कर लेता। एक दरख्त अनार का लगा दिया, उस अनार के दरख्त पर जाकर एक अनार रोज़ लगता, उसको खा लेता और फिर आकर इबादत में मसरूफ़ हो जाता। 500 साल तक उसने अल्लाह की इबादत की। हज़रत जिब्राइल फरमाते हैं कि जब मैं दुनिया से दुनियाए आसमान पर जाता और आता था तो उसको देखा करता था, उस पर रश किया करता था कि अल्लाह ने कितना अपना महबूब बनाया है। उसके बाद उसकी रूह कब्ज़ हो जाएगी, कल क़यामत के दिन जब उसको उठाया जाएगा तो अल्लाह तबारक व ताला फरमाएंगे कि मेरे फरिश्तों, अपने फ़ज़ल से मैं इसकी मग़फ़िरत करता हूँ, आप इसको जन्नत में दाखिल कर दें। वो शख्स कहेगा कि ए अल्लाह, आप अपने फ़ज़ल से क्यों करते हैं, मेरे अमल की वजह से कीजिए, मैंने इतनी इबादत की है। तो अल्लाह ताला फरमाएंगे कि अच्छा, इतनी इबादत की है फरिश्तों, इसका हिसाब किताब ले लो, इसका हिसाब ले लो कि मैंने इसको जो ज़िंदगी दी और इस ज़िंदगी के अंदर जो इसको नेमतें दी, उस नेमतों का हिसाब ले लो और उसके बाद हिसाब करो। हज़रत जिब्राइल फरमाते हैं कि अभी हिसाब हुआ भी नहीं होगा, उसके आमाल ख़त्म हो चुके होंगे, अभी तो उसकी ज़िंदगी का भी हिसाब पूरा नहीं हुआ होगा जो अल्लाह ने नेमतें दी हैं, एक दिन की नेमतों का हिसाब पूरा नहीं होगा। वो कहेगा, अल्लाह ताला फरमाएंगे इसको दोज़ख में डाल दो। वो कहेगा कि अल्लाह, नहीं तो अपना फ़ज़ल फरमा। तो अल्लाह ताला फरिश्तों को हुक्म देंगे कि जाओ, इसको अब मेरी रहमत से जन्नत में दाखिल कर दो। ज़्यादा लंबा जाने की ज़रूरत नहीं है। सुबह में हम उठे और अब तक का हम अपने आमाल का मुहासबा कर लें,
हमने कितनी मर्तबा अपनी आंखों की पलक को झपका, जिसकी आंख की पलक नहीं झपकती आप उससे पूछिए कि इसकी क्या कीमत है। 5-5 लाख रुपए खर्च कर देते हैं लेकिन आंख की पलक सही नहीं हो सकती, एक पलक। 50 लाख रुपए आप दे दीजिए, एक आंख नहीं मिल सकती, उसकी रोशनी आपको मिल नहीं सकती। हमारे हाथ चल रहे हैं, पैर चल रहे हैं, जबान चल रही है, कितनी चीज़ें हम किन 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 नेमतों को शुमार कर सकते हैं। इसी को तो अल्लाह ताला ने फरमाया था, फबी अय्य आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। मुख्तसर ये है कि अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान करीम में कहा, कल्ला इज़ा बलगति तराकिया वकील मन राकिं वज़न्ना अन्नहुल फिराक वल्तफ़ति साक बिस्साक इला रब्बिका यौम इज़निल मसाक। शायर ने कहा है, लाई हयात आई कज़ा ले चली चले, लाई हयात आई कज़ा ले चली चले, अपनी खुशी से आए ना अपनी खुशी चले, हो उम्र खिज़र भी तो हो मालूम वक्त मर्ग, हम क्या रहे हैं यहाँ अभी आए अभी चले, हमसे भी इस बिसात पे कम होंगे बदखुमार, जो चाल हम चले सो निहायत बुरी चले, जो चाल हम चले सो निहायत बुरी चले, बेहतर तो है यही कि न दुनिया से दिल लगे, बेहतर तो है यही कि न दुनिया से दिल लगे, पर क्या करें जो काम न बेदिल लगी चले चले। अल्लाह तबारक व ताला मुझे और आपको आखिरत की तैयारी की तौफीक अता फरमाए, और जब तक दुनिया में रखे इस्लाम पर रखे, और मरते वक्त ईमान पर खात्मा फरमाए। व आखिर दावा अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। काबे पे पड़ी जब पहले नजर, क्या चीज है दुनिया भूल गया, क्या चीज है दुनिया भूल गया।